हेलो गाइस, आज अपने स्टोर के अंदर बीपीएल जैसी बड़ी ब्रांड का मिक्सर ग्राइंडर एंड गैस चूल्हा का फुल स्टॉक अपडेट हो चुका है। आप देख सकते हो जिसके अंदर 2 बर्नर का रहने वाला है, 3 बर्नर का रहने वाला है। आप देख सकते हो ग्लास टॉप के अंदर भी मिलने वाला है। सारा स्टॉक मेरे स्टोर के अंदर अवेलेबल हो चुका है। अब टेबल फैन की बात करूँ तो उषा ब्रांड का रहने वाला है, ओरिएंट का रहने वाला है। इनफ्राड एंड सैंडविच टोस्टर का भी सारा स्टॉक नया अपडेट हो चुका है। ऐसा नया अपडेट के लिए मेरे पेज को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। थैंक यू।